अस्सलाम वालेकुम। मैं फार्मर्स ऑफ पाकिस्तान की तरफ से हमारे यूट्यूब चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक है 10,000 लेयर के चूजे की मुर्गी की तैयारी तक मुकम्मल फिजिबिलिटी। ये हमारी जो वीडियो है वो बहुत ही अहम है और इसमें मुकम्मल फैक्ट्स और फिगर्स के साथ बात की जाएगी, इसलिए इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें और आखिर में जाके मैं आपको बताऊंगा कि हमारी अगली वीडियो जो है वो कौन सी आएगी और उसमें कौन कौन सी बातें डिस्कस होंगी। उसके अलावा से जिन दोस्तों ने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आइंदा जो भी हमारी वीडियो आएगी, क्योंकि ये लेयर फार्मिंग, गोट फार्मिंग, ब्रायलर फार्मिंग, डेयरी फार्मिंग, मतलब इससे मुतल्लक हम जो है वो मुकम्मल तफसील के साथ और फिगर्स के साथ जो हमारे पर्सनल एक्सपीरियंसेस है वो लेके आपके सामने आएंगे, ताकि जो लोगों में मिसकंसेप्शंस हैं या जो लोग बगैर सोचे समझे इस कारोबार में आते हैं और फिर वो आकर उसमें फंस जाते हैं। फंसने की वजूहात क्या होती हैं कि उनका होमवर्क नहीं होता, उसके अलावा से उनको उस कारोबार की नोयत का अंदाजा नहीं होता, इस वजह से वो आके उसमें फंस जाते हैं। इन वजूहात को सामने रखते हुए मैंने ये कोशिश की है कि मैं आपको मुकम्मल तफसील जो है वो बताऊं, जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो आपको बताऊं। अभी हम डिस्कस करना शुरू करते हैं। जिन दोस्तों ने इस वीडियो में दिलचस्पी है या जो मुर्गी पालना चाह रहे हैं, ये कमर्शियल लेयर फार्मिंग के बारे में मैं सारी इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं, तो आप बेशक कॉपी पेंसिल पकड़ लें। बल्कि मैं आप अगर देखेंगे तो हमारी इसी वीडियो में सारे जो है वो टेक्स्ट भी आएंगे आपके पास, आप उस पर भी नोट कर सकते हैं। तो अभी मैं शुरू कर रहा हूँ। जब आप एक दिन का चूजा खरीदेंगे लेयर की मुर्गी तैयार करने के लिए, एक दिन का जो चूजा खरीदेंगे, उस एक दिन के चूजे के आने के बाद आपके जो अखराजात हैं वो क्या कुछ होंगे। आम लोगों के ज़हन में कि चूजा आता है जनाब, उसको थोड़ा बहुत दाना दुनका डालते हैं और वो जवान हो जाता है, उसको मसले मसाइल ही कुछ नहीं आते और वो अंडे देना शुरू कर देती है मुर्गी और वो उस मुर्गी से बड़ी कमाई होती है। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। उसमें मसाइल क्या है अभी मैं डिस्कस करता हूँ। अभी आप गौर करेंगे इसमें चूजे की फिजिबिलिटी, मुर्गी के अंडे देने तक जो उसकी फिजिबिलिटी है वो मैं अभी बता रहा हूँ। मिसाल के तौर पे आप एक दिन का चूजा खरीदेंगे, एक दिन का जो चूजा है वो 30, 50, 60, 65, 70, 100, 110 रुपए तक मतलब चलता है। तो अभी जो इसकी आजकल जो इसकी फरवरी 2020 में जो इसकी लेयर के चूजे की, एक दिन के चूजे की कीमत है वो 60 से 75 रुपए के दरमियान है। मतलब बार्गिन करके डिफरेंट रेट्स पे ये सेल हो रहा है, मुख्तलिफ कंपनीज उसको सेल कर रही हैं। 60 से 75 रुपए के दरमियान आप अगर चूजा खरीदते हैं, या बेशक आप 50 में भी खरीदते हैं, उससे आगे अगर आप आ जाए तो एक चूजा जो है वो एक दिन से लेकर 20 हफ्ते की मुर्गी के तैयार होने तक, 20 हफ्ते तक वो जो है वो 7.25 मतलब 7.25 किलो फीड खाता है। 7.25 किलो फीड, उसकी कॉस्ट क्या होगी वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो चूजे के तैयारी के लिए जो फीड इस्तेमाल होती है वो 57 रुपए फी किलो के हिसाब से आपको कॉस्ट करती है। ये उस फार्मर को 57 रुपए फी किलो के हिसाब से कॉस्ट करती है जो कम से कम 10,000 या इससे ऊपर की फार्मिंग करता है। जिन लोगों के पास 3,000 से 5,000 के दरमियान वो जो चूजा जो लोग पालते हैं उनको इस रेट पे ये फीड नहीं मिलती है, उनको इससे थोड़ी सी महंगी मिलती है। उसकी वजह यह कि फीड कंपनीज जहां पे उनकी ज्यादा कंजप्शन होती है वहां पे ज्यादा वो रिबेट देने की कोशिश करते हैं ताकि वो क्लाइंट उनके पास रहे और ज्यादा से ज्यादा फीड उनकी सेल हो। जो छोटा फार्मर है उसकी कॉस्ट इससे भी बढ़ जाएगी, अभी मैं जो बता रहा हूँ। अभी मैं दोबारा से शुरू करता हूँ। चूजे की कीमत जो है वो 55 से 75 ले लें या 60 से 75 ले लें, उसका कोई भी एक फिगर बना लें। ये वेरिएबल हो सकता है, लेकिन जो बाकी मैं फिगर्स आपको दूंगा वो वेरिएबल नहीं है, वो फिक्स हैं। वो हर सूरत वो अखराजात होंगे आपके। मिसाल के तौर पे 7.25 किलो फी चूजा फीड खा के वो तैयार होता है आगे जाके अंडा देने की पोजीशन में आने तक, जब जवान होता है। तो 57 रुपये या 57 रुपए फी किलो फीड कॉस्ट करती है। मतलब फी चूजा 7.25 किलो फीड खाएगा, जो एक ए के नाम से होती है या 11 ए भी बोलते हैं उसको, 1 नंबर बोलते हैं, 11 नंबर बोलते हैं, चिक स्टार्टर के नाम से या चिक ग्रोवर के नाम से वो फीड चलती है। ये लेयर
कि रेयरिंग के लिए इस्तेमाल होती है ये फीड। ये इसकी मैं कॉस्ट आपको बता रहा हूँ, वो आपको पड़ेगी तकरीबन 413 रुपए 25 पैसे फी बर्ड के हिसाब से। आगे आ जाए जी इसके वैक्सीन का। वैक्सीन के जो अखराजात हैं वो उसमें अगर आप देखें, अगर तो आप मुकम्मल 100% वैक्सीनेशन स्केड्यूल या वैक्सीनेशन शेड्यूल पे चलते हैं तो उस वक्त उस पे आपके अखराजात कम अज कम 75 रुपए फी बर्ड होंगे। लेकिन अगर आप उसमें से कुछ चीजें स्किप करते हैं और आप जो सबसे अहम वैक्सीनेशन हैं वो अगर करवाते हैं, मिसाल के तौर पे जब चूजा आता है उसको NDIB का स्प्रे करते हैं, फिर उसके अलावा उसके बाद एंडी लसोटा होती है, फिर गम्बोरो, फिर गम्बोरो के बाद फिर एंडी लसोटा, फिर उसके बाद H9 H5 EDS और ये कम्बिनेशन में भी आती है, फाउल पॉक्स होती है, फाउल पॉक्स के बाद फिर दोबारा से एंडी लसोटा, फिर उसके बाद जब आप उसको वो रीडिंग पे जब तैयार हो जाती है, मीनवाइल तो एंड पे आप उसको डिवॉर्मिंग वगैरह करवाते हैं। डिवॉर्म वगैरह करने के अलावा से तो ये जो आप वैक्सीनेशन का मुकम्मल स्केड्यूल जो है उसको भी अगर आप फॉलो नहीं करते, बहुत ही अहम जो आप वैक्सीनेशन अगर करवाते हैं तो कम अज कम 55 से 60 रुपए फी बर्ड आपके अखराजात आएंगे वैक्सीनेशन पे। बल्कि जो मौजूदा कीमतें बढ़ी हैं वैक्सीन्स की, प्लस वैक्सीनेटर्स के जो अपने को आप बुलवा के आप वैक्सीन्स करवाते हैं उसके लेबर के अखराजात बड़े हैं। अब उसको अगर 60 रुपए कंसीडर करें वो 6 लाख रुपए, 10,000 बर्ड पे 6 लाख रुपए बन जाते हैं। चले 6 लाख भी उसको कंसीडर कर, आप 5 लाख कर ले उसको। अभी अगर उससे आगे आ जाए तो फिर वो आप आ जाएंगे मेडिसिन प्लस वाइटामिन वगैरह। मेडिसिन की आपको जरूरत क्यों पड़ेगी? क्योंकि रीडिंग के दौरान मसाइल आते हैं। मिसाल के तौर पर आपके फ्लोर पे आप रीडिंग करते हैं, फ्लोर पे किसी वजह से आप रैकिंग नहीं कर सके हैं, फ्लोर गंदा रहा है, उसकी वजह से उसको बर्ड को कॉक्सी के आम एक कॉमन ये मसला आता है कि तकरीबन हर फ्लॉक में जब आप रीडिंग करते हैं कॉक्सी के इश्यूज आते हैं। कॉक्सी की आप मेडिसिन देते हैं, बेशक वो सस्ती भी हो, कोई इफेक्टिव हो, उसके अलावा से आपको एंटीबायोटिक्स वगैरह चलानी पड़ जाती हैं। फिर जब मिसाल के तौर पे आपने डिबेकिंग करवानी है, डिबेकिंग से पहले आप उसको विटामिन ई, विटामिन सी वगैरह वो चलाते हैं। उसके अलावा से भी आप रूटीन में चलाते हैं। जब भी आप वैक्सीन करते हैं उससे पहले आप कोई हल्की फुल्की एंटीबायोटिक्स वगैरह देते हैं ताकि वो, या बाद में आप देते हैं ताकि उसको जो बर्ड को जो है वैक्सीन का स्ट्रेस कम आ जाए, विटामिन मिनरल्स वगैरह आप बढ़ाते हैं। वो सारी चीजें अगर मिला ले, मेडिसिन का कम से कम खर्चा भी अगर आप रखेंगे तो वो तकरीबन 12 रुपए फी बर्ड के हिसाब से वो अखराजात आएंगे 10,000 की अगर आप फार्मिंग शुरू कर रहे हैं इसमें। उसके बाद आप आ जाए कि बिजली का बिल है, डेफिनेटली वो 20 हफ्ते में जाके उस मुर्गी ने तकरीबन 5 से 8% की प्रोडक्शन पे जाना है जब वो जवान होगी। 20 हफ्ते मतलब वो 5 महीने का बिल है। 5 महीने का बिजली का बिल जो है वो आपका यकीनी तौर पे वो 1 लाख मुकम्मल अगर आप कैलकुलेट करें, अलग इतना होगा नहीं, इससे ज्यादा होगा, लेकिन ये मैं कम से कम वैल्यू दे रहा हूँ। 1 लाख रुपए आपके अखराजात आ जाएंगे 5 महीने के बिजली के। फिर उसके बाद अगर आप आ जाएंगे मुलाजमीन की जो तनख्वाहें हैं, अगर आप 4 मुलाजम रखते हैं, 3 रखते हैं, जितने भी रखते हैं, वो 5 महीने के अगर आप कैलकुलेट कर ले अपने हिसाब से, जिस हिसाब से आपके इलाके में लेबर के रेट्स चलते हैं, उसमें अगर आप देखेंगे वो कम अज कम 20 हफ्ते के जो चूजा आप पालेंगे उस पे 2 लाख रुपए अखराजात आएंगे 10,000 चूजे की, जब अगर लेबर आप काउंट करेंगे। फिर उस लेबर जिसने वहां पे फार्म पे रहना है, दिन और रात को ड्यूटी देनी है, उसके लिए आपको खाने की और खाने पीने की, चाय वगैरह, वो सारी चीजें भी उनको आपने फैसिलिटी देनी है। अगर आप नहीं भी देते वो आपकी अपनी स्वाबदीदा 12 उनको मुलाजमों को ये फैसिलिटी देनी पड़ती है और देनी चाहिए ताकि वो दिलजमी से काम कर सके। सबसे बेहतर होगा कि आप उनको फैसिलिटेट करें जितना ज्यादा कर सकते हैं। तो उसमें अगर आप देखें तो किचन में आप अगर काउंट करें तो 5 महीने का अगर 20,000 रुपया फी महीना जो है आप अखराजात भी अगर लगाएंगे वो 5 महीने का 1 लाख रुपया खर्चा वो आ जाएगा। फिर उसके अलावा आपके शेड में रीडिंग के दौरान छोटी मोटी मुरम्मत, तोड़ फोड़, और मतलब कोई बर्तन टूट गया जिसमें फीड डालते हैं, या कोई पानी वाला डिब्बा जिसमें आप पानी रखते हैं मेडिसिन वाला, उसको कोई मसला हो गया, वो आप 10,000 रुपया उसकी कॉस्ट लगा लें। उसके बाद आपके शेड पे आने जाने के लिए आप मेडिसिन लेने गए, आप वैक्सीन लेने गए, आप कोई भी चीज आप फार्म के लिए आप लेने गए रेडिंग के दौरान, उसका अगर आप देखें तो वो फ्यूल प्लस ट्रांसपोर्ट की मद में अगर 5 महीने का डाले, ये कम से कम डाल रहा हूँ, इससे कम तो हो ही नहीं सकता खर्चा आपका।
फ्यूल या ट्रांसपोर्ट की मद में अगर आप कैलकुलेट करेंगे वो कम से कम 10,000 रुपया आपका कैलकुलेट कर ले। फिर जहां पे आप मुर्गी पाल रहे हैं, अगर आप सेमी कंट्रोल शेड में मुर्गी को आपने शिफ्ट करना है, डेफिनेटली केज में अगर शिफ्ट करना है तो आप फ्लोर पे रेयरिंग करेंगे, उसकी फ्लोर पे चूजे को पालेंगे। उस शेड का आपने किराया भी देना है, वो तकरीबन 20 रुपए पर बर्ड के हिसाब से 10,000 चूजा जो अगर आप उसमें डालते हैं तो वो 2 लाख रुपया वो हो गया। उसके अलावा से आपके कुछ मुतफर्रक या मिसलेनियस अखराजात होंगे। मिसाल के तौर पे आप रेयरिंग साइट पे हैं, आपको कोई मेहमान वगैरह आते हैं या उसके अलावा से कुछ छोटा मोटे को अखराजात हैं। मिसाल के तौर पर बारिश हो गई है, फीड का ट्रक जो है वो फंस गया है, वो उसको निकलवाने के लिए आपने कोई ट्रैक्टर हायर किया या लेबर हायर की, इस तरह के मसाइल आते हैं। वो कम से कम वो आपके जो है 50,000 रुपए शुरू से आखिर तक के अखराजात वो जरूर होंगे। उसको आप बेशक कॉपी पेंसिल पे लिखते जाइएगा। आपको जब आप 10,000 का फ्लॉक को एंड पे जाके ब्रेक इवन पे पहुंचे हो 50,000 मुतफर्रक अखराजात में अखराजात निकल चुके होंगे आपके। फिर उसके बाद जब आपने रेयरिंग कर ली 20 हफ्ते की या 15 हफ्ते की, 16 हफ्ते की, 17 हफ्ते की मुर्गी जो जब आपने केज में लेके जानी है, उसकी शिफ्टिंग पे अखराजात आएंगे। उसकी शिफ्टिंग पे मिसाल के तौर पे कम अज कम 30,000 अखराजात आएंगे। उसके अलावा से आप उसकी कैचिंग और फिर केज में डालने के लिए जो आपको लेबर चाहिए होती है वो लेबर के अखराजात भी होंगे। इसको कम से कम आप 30,000 पे कंसीडर कर लें। फिर उसके बाद मोर्टेलिटी जो मीन वाइल आप जब रेयरिंग कर रहे थे उस दौरान कोई इक्का दुक्का अगर मोर्टेलिटी हुई है, अव्वल तो अर्ली एज में अर्ली मोर्टेलिटी जो है वो बाज दफा काफी ज्यादा होती है, लेकिन उसके अलावा से भी जब आप रेयरिंग कर रहे होते हैं, जब मुर्गी 7-8 हफ्ते से ऊपर चली जाती है तो उस वक्त मोर्टेलिटी रेट तो बहुत कम होता है, लेकिन मोर्टेलिटी आखिर होती है, बीच में 1-2 कहीं निकलती है। उसको अगर कैलकुलेट करें शुरू से आखिर तक, वो मोर्टेलिटी जो आपकी फीड खा के मरी है या जो उसने आपकी दवाई भी खा ली, वैक्सीन भी उसने ले ली और वो मोर्टेलिटी हो गई है, वो कम से कम 30,000 के अखराजात वो होंगे। अब आप ये जितने मैंने अखराजात आपको बताए इन सबको टोटल करेंगे तो वो तकरीबन 54,82,500 रुपए या वो 55 लाख के करीब वो आपके अखराजात बनते हैं। अभी मुर्गी उस उम्र पे पहुंची है कि जिसपे अभी वो 5 से 8% प्रोडक्शन दे रही है। मिसाल के तौर पे 10,000 मुर्गी वो 5% या 8% प्रोडक्शन पे पहुंची है और उस वक्त पे उसके अंडे का जो वजन है वो होगा 38 से 42-43 ग्राम के दौरान, मतलब इतना वजन होगा उसके अंडे का। इसको स्टार्टर अंडा कहते हैं। तो स्टार्टर में बल्कि 40 ग्राम 42 ग्राम से नीचे जो अंडा होता है वो स्टार्टर के तौर पे वो गिना जाता है। उस अंडे की कीमत जो है वो स्टैंडर्ड जो अंडे की वैल्यू होती है स्टार्टर अंडे की तकरीबन हाफ से कम होती है। फिर आप उससे आगे अगर चलते हैं तो अगर आप इसको देखें तो ये मिसाल के तौर पे चूजे की कीमत अगर आप ना डालें, जो चीजें मैंने आपको कैलकुलेट करवाई हैं 5% प्रोडक्शन तक, वहां पे ये आपको तकरीबन 550 रुपए फी बर्ड कॉस्ट आई है चूजे की कीमत के अलावा। 550 आ गई है। अगर आप इस पे 50 रुपए का चूजा डाल लें तो आपका 600 रुपए में वो मुर्गी तैयार हुई है जो भी 5% या 8% प्रोडक्शन पे पहुंची है। अभी इस मुर्गी ने 88% या स्टैंडर्ड के मुताबिक 100% अगर स्टैंडर्ड पे वो मुर्गी चलती है, 100% आपने स्टैंडर्ड पे पाला है उसको, उसका मुर्गी का अपना बॉडी वेट पूरा है, उस मुर्गी का फीड इनटेक पूरा है, उस मुर्गी को कोई बीमारी नहीं है, वो यूनिफॉर्म है, वजन के हिसाब से सारी की सारी स्टैंडर्ड वजन पे है, तो वो आपकी 24 हफ्ते में जाके 88% 88% पे पहुंचेगी प्रोडक्शन उसकी। जब वो 88% प्रोडक्शन पे पहुंचेगी उस वक्त उसके अंडे का जो वजन है वो तकरीबन 52 से 53 ग्राम होगा। 52-53 ग्राम होगा। इसका मतलब है वो स्टैंडर्ड वजन से कम वजन होगा, तो वो अंडा जो है उस वक्त वो भी फुल रेट पे सेल नहीं होगा। इसका मतलब है वो उस वक्त मुर्गी अभी आपके पास से पैसे मजीद खा रही होगी। अंडे का स्टैंडर्ड वजन जो है वो होगा जाके जब वो मुर्गी 30 हफ्ते की उम्र के पहुंचेगी, स्टैंडर्ड के मुताबिक जब वो 30 हफ्ते की उम्र में पहुंचेगी मुर्गी और स्टैंडर्ड के मुताबिक वो मुर्गी चल रही होगी, तो उस वक्त 58 ग्राम अंडे का वजन होगा। अभी ये जो सारी वैल्यूज मैंने आपको बताई हैं, इन वैल्यूज के बाद अभी आपने ब्रेक इवन पे नहीं पहुंचे हैं। 5% या 8% प्रोडक्शन तक पहुंचते पहुंचते आपकी मुर्गी 600 रुपए में तैयार हुई है। जब तक आपने ब्रेक इवन पे पहुंचना है उस वक्त जाके ये मुर्गी आपको 650 से ऊपर कॉस्ट करेगी। अगर अंडे का रेट 2200 या 2200 से ऊपर चले आप
आपके अंडे आपके पास से अगर सेल हो 2200 या 2200 से ऊपर अंडा सेल हो तो उस वक्त ये जवान मुर्गी 94-95 प्रोडक्शन वाली मुर्गी जो है वो ब्रेक इवन पे होगी। ब्रेक इवन मतलब ना तो वो आपको कोई मुनाफा दे रही है ना वो आपसे पैसे खा रही है, लेकिन वो ब्रेक इवन पे तो चल रही है लेकिन उसका आपको बेनिफिट नहीं है। उसका बेनिफिट क्यों नहीं है ये मैं आपको अपनी अगली आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि मुर्गी किस उम्र में किस प्रोडक्शन में कितनी फीड खाए, उस पे मुलाजमों का खर्चा कितना हो और अंडा कितने में सेल हो, तब आपको मुर्गी में क्या बचता है। ये वीडियो जो है ये मेरी अगली वीडियो आएगी, उसमें मुकम्मल तफसील बताऊंगा कि मुर्गी की कौन कौन सी प्रोडक्शन वैल्यूज पे किस किस रेट पे अंडा सेल हो और आपके अखराजात क्या क्या, रनिंग एक्सपेंस आपके क्या क्या होंगे, आपके पास से अंडा कितने में सेल होगा तो मुर्गी आपको पैसे आपके जो आपने मुर्गी पे इन्वेस्ट किए हैं वो आपको वापस आएंगे, या कितने में अंडा सेल होगा तो उससे नीचे अगर सेल करेंगे तो आपको कितना नुकसान होगा। ये सारी चीजें मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। ये रेयरिंग से मुतल्लक या मुर्गी पालने से मुतल्लक ये एक मुकम्मल तफसील के साथ मैंने आपको वीडियो दी है। इसको आप लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल को आप शेयर करें दोस्तों के साथ ताकि लोगों को मुस्तनद और सही मालूमात पहुंच सके। और ये जितना डाटा मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर किया है, मैं चैलेंज करता हूं कि कोई मुझे इससे झुठला दे या इससे सस्ते में मुर्गी तैयार करके दे दे, मैं उसको चैलेंज करता हूं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।